ये है रीज़न कि आपको कभी अपनी छींक रोकनी नहीं चाहिए। एक आदमी जो 30s का है, उसके गले में एक होले हो गया जब उसने अपनी छींक रोकने के लिए नाक और मुंह बंद कर लिया। उसने अचानक गले में सीवियर पेन फील किया और तुरंत एनए इमरजेंसी के लिए रश किया। वहाँ एक सीटी स्कैन से पता चला कि उसको एक रेरे और पोटेंशियली लाइफ थ्रेटनिंग ट्रेकियल टेयर हो गया था। खुशकिस्मती से उसे सर्जरी की ज़रूरत नहीं पड़ी, सिर्फ पेन किलर्स दिए गए और कुछ दिन बाद हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दिया गया। तो इससे किसी को भेजो और याद दिलाओ, ये है रीज़न कि आपको कभी अपनी छींक रोकनी नहीं चाहिए।